स्नीज। स्नीज जिसका अर्थ होता है चीख या फिर चीखना। क्या आप लोग जानते हो स्नीज वर्ड ओरिजिनल वर्ड की मिस स्पेलिंग के थ्रू आया? जी हाँ दोस्तों, यह एक मिस स्पेलिंग ही था। ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के अनुसार स्नीज वर्ड एक मिडिल इंग्लिश वर्ड एफनीज या एफनीज की मिस रीडिंग या मिस प्रिंटिंग की वजह से आया है। स्नीज एक मिसप्रिंटेड वर्ड होने के बावजूद भी इसको बाद में एडॉप्ट कर लिया गया था क्योंकि ये वर्ड सुनने में एप्रोप्रिएट था। गाइस, ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा और लाइक करना मत भूलिएगा। मिलती है अगले वीडियो में।